अस्सलाम फ्रेंड्स, ये जो है स्कॉर्पियो का वहाँ जो हम इंजन ओवरहाल किए थे और गाड़ी में गैसकिट फटा हुआ था, चेक कराए थे और इसका बोर करवाए हैं गाड़ी का। और प्लस गाड़ी में जो है इंजन ओवरहाल पूरा हुआ है। और गाड़ी बंद करके स्टार्ट करो चच्चा, फिर से आवाज़ सुनिए। आवाज़ एकदम स्मूथ है, गाड़ी में कहीं से कोई लीकेज भी नहीं है, कहीं से कुछ थोड़ा सा भी अरे नहीं लगा हुआ है गाड़ी में। इंशाल्लाह जनरल काम हुआ है गाड़ी का। और गाड़ी की आवाज़ सुन सकते हैं कितनी स्मूथ है। और गाड़ी में प्रॉब्लम एक और ये भी थी कि गाड़ी का जब इंजन ओवरहाल हुआ है तो गाड़ी में एक लोग बोले कि गाड़ी का जो है पिस्टन ख़राब है, जो कि हम गाड़ी में सिर्फ रिंग डाले हुए थे और ब्लॉक बोर करवाए हुए थे। लेकिन इसमें से सामने से बहुत कारीगर ऐसे हैं, एक्सपर्ट कारीगर, जो बोलते हैं कि मतलब इसमें गाड़ी में पिस्टन की आवाज़ है, पिस्टन की आवाज़ है, पिस्टन नहीं चेंज की उसकी आवाज़ है। और वो लोग ऐसा ऐसा बोले। उसके बाद में 2-3 कारीगर, एक्सपर्ट कारीगर बोले कि मतलब ये ऐसा कर दो, ऐसा कर दो। इसकी वजह से इसका इंजन का जो है फिर से हम हेड खोल के पिस्टन नया डाले थे, उसके बाद में भी प्रॉब्लम गई नहीं थी। और ऐसे जब कोई कटकटाहट की प्रॉब्लम रहे तो गाड़ी का एक बार ज़रूर ECU चेक कराएं, क्योंकि इसका 4 नंबर का इंजेक्टर जो है निकाल देते तो आवाज़ ख़त्म हो जाती थी और वैसे बाकायदा आवाज़ रहती थी गाड़ी में। और अभी तो फ़िलहाल में अल्हम्दुलिल्लाह एकदम ओके हो चुकी गाड़ी का जो है ECU चेंज हुआ है और ECU 60 था इसका। और गैसकिट भी उड़ी हुई थी, गैसकिट की कंडीशन ये दिखा सकते हैं। और ब्लॉक बोर में बहुत ज़्यादा वो हो गया था, क्या बोलते हैं, गैसकिट की कंडीशन ये देख सकते हैं किस तरीके से है। और इसका ब्लॉक बोर करवाए हैं। गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह एकदम ओके हो चुकी है। चच्चा गाड़ी रेस करो थोड़ा, आवाज़ तो एकदम अल्हम्दुलिल्लाह है। और हमारे नफीस भाई सामने से हैं। और चच्चा मुस्कुराहट थोड़ा थोड़ा दे दीजिए चेहरे की। चलिए, इतने के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।